और गाइस हमारा किचन तैयार हो रहा है। गाइस फाइनली हमारा किचन रेडी हो चुका है बनकर। अर्षद भाई लेकर आए हैं फ्रिज और हमें शॉक कर दिया। फ्रेंड्स अब इसकी हो रही है अनबॉक्सिंग। फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आप सोचोगे भाई ये क्या हो रहा है तो गाइस जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग में बताया था कि आपके लिए एक बड़ी खबर है। वो बड़ी खबर क्या है भाई, हमारे घर पे चल रहा है काम और आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा गंदगी हो रही है। ये देखो, या अभी जो गाइस मिस्त्री जो है ना वो गए हुए हैं खाना खाने, उनका लंच टाइम हुआ है। तो उनका लंच टाइम हुआ है तो मैंने सोचा लो मैं व्लॉग बना लेती हूँ। और ये देखिए ये पत्थर खड़े हुए हैं और गाइस हमारा किचन तैयार हो रहा है तो गाइस हमारे फ्लोर पे किचन बन रहा है, बस यही बड़ी खबर थी। और देखो ये सारा रेडी हो चुका है। अभी ये पत्थर भी लगाया है अभी पत्थर वाले ने। और गाइस अभी इस पर रख कर गए कहा है कि इसे आपको छेड़ना नहीं है बिल्कुल। और गाइस ये सब ना ये कट करके गए, यहाँ चिपकेगा पत्थर। गाइस सामने भी पत्थर आएगा और किचन के यहाँ भी पत्थर आएगा और जो ये आप पाइप देख रहे हो यहाँ कॉलम बन जाएगा। तो फुल लुक देखने के लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा गाइस, और इसी व्लॉग में दिख जाएगा आपको फाइनल लुक किचन का फाइनली गाइस। और यहाँ हमारी स्लिप वगैरह बन जाएंगी गाइस सामान रखने के लिए। और यहाँ डेज़ी भी देख रही हैं भाई हो क्या रहा है इस घर में, मुझे भी बता दो क्योंकि सुबह से इन बिल्लियों की एंट्री नहीं थी नीचे, क्योंकि भैया काम कर रहे थे। इतनी धूल है ना गाइस, आप देखो फर्श देखो गाइस पूरा वाइट पड़ा है, वाइट। और अंदर का भी कुछ हाल देख सकते हो गाइस। ये हम सारा जब ही सफाई करेंगे जब सारा काम हो जाएगा तभी हम सफाई करेंगे, ठीक है। और मैं आपको सिंक दिखा सकती क्योंकि गाइस इसे कवर करके गए हैं। ये है सिंक गाइस, सिंक किस तरह से गोलाई बनाएंगे बाकी तो मैं आपको दिखा दूंगी। और यहाँ आएगी गाइस टंकी, मिक्सचर आ जाएगी यहाँ पर। और गाइस ये तैयारी ना हमारी बहुत दिन से चल रही है, मतलब जो ये पत्थर वाले हैं ना ये आ ही नहीं रहे थे गाइस, क्योंकि इनका कुछ काम होगा और हम इन्हीं से कराते हैं। जो अली भाई के फ्लोर पे भी काम हुआ हुआ है ना सारा पत्थर टाइल्स का सब इन्होंने कराया, तो बहुत अच्छा काम करते हैं वो। तो हमने सोचा कुछ नहीं कुछ दिन इंतज़ार कर लेंगे पर काम अच्छा हो जाएगा। यही ना गाइस आप थोड़ा इंतज़ार कर लो पर काम अच्छा हो जाता है तो आपका दिल खुश हो जाता है। चलो जो हमने मतलब सब्र किया वो सही हुआ। और गाइस ये हमारा पत्थर है, अभी आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि इस पर ज़्यादा धूल वगैरह है ना। देखना मेरा हाथ देखो गाइस बहुत धूल आई हुई है। तो ये वाइट एंड ब्लैक है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा पत्थर है। और जब ये गाइस साफ़ सफाई हो जाएगी ना यहाँ की सब धुलेगा गाइस। जीना वीना देखो कितनी ज़्यादा गंदगी हो गई है, मतलब घर में छोटा सा काम कराओ और इतनी ज़्यादा गंदगी हो जाती है घर में। तो बस गाइस यही अपडेट थी मेरे व्लॉग में। जो मेरे डेली व्लॉग देखते हैं उनको भाई सारी मतलब डेली अपडेट देनी होती है, माशाल्लाह से वो हमारे साथ कनेक्टेड हैं। और गाइस आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है जल्दी से जाकर। और फाइनल लुक आपको इसी ब्लॉग में दिख जाएगा, बस आप वेट करिए। और हमारे घर के हालात देखिए गाइस कितने बुरे हालात हो रहे हैं। और देखो गाइस मतलब एग्जॉस्ट फैन पे भी इतनी ज़्यादा धूल वगैरह चिपक गई है सब। और यहाँ डेज़ी गंदगी में बैठना तो ऊपर मत चली जाना है ना। और देखो एंजल को भी, एंजल भी यहीं बैठे हैं गाइस। चलो गाइस ऊपर चलते हैं, अपने किचन का काम निपटाते हैं। गाइस हमारा किचन रेडी हो चुका है पर अब हम लग चुके हैं सफाई में गाइस। आप हमारी हालत चेक कर सकते हो, हमारे हाथ गाइस ये तो अभी मैंने धोए हैं अपने हाथ, फिर ज़्यादा गंदे हो रहे थे गाइस। पूरा सारा जीना वीना सब हम धो रहे हैं गाइस, इतनी ज़्यादा धूल मट्टी हो गई थी अभी आपने देखा। तो मिस्त्री तो करके जा चुके हैं गाइस, अब हम लग चुके हैं सफाई में। तो यहाँ अम्मी गाइस सफाई कर रही हैं, ठीक है यहाँ की। तो गाइस मैं सोच रही हूँ कि पूरा कंप्लीट हो जाए फिर ही मैं आपको दिखाऊँ। और गाइस थोड़ा ना व्लॉग लेट हो जाएगा क्योंकि मेरा ही मतलब मैं ये सोच रही हूँ कि पूरा कंप्लीट हो जाए, ओवरऑल सारी चीज़ें हो जाएं तभी मैं आपको दिखाऊँ। तो चलो गाइस हम यहाँ सफाई कर लेते हैं और मैं आपको टाइम दिखाती हूँ टाइम क्या हो रहा है। गाइस देखो 9 बज रहे हैं
9 बज रहे हैं और यहाँ हम सफाई कर रहे हैं, अम्मी और मैं गाइस। चलो सफाई करके फिर आपको मिलते हैं हम, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम बहुत ज़्यादा थक चुके थे, मतलब सारी सफाई करी, इतनी ज़्यादा धूल धाल हो गई थी ना गाइस। आपको पता है जब घर में छोटा सा ही काम करा लो इतनी ज़्यादा गंदगी हो जाती है, इतनी ज़्यादा मतलब धूल रेत वगैरह, जब पत्थर कटता है ना बहुत ही ज़्यादा मतलब रेत हो जाती है। तो गाइस सारी सफाई करने के बाद अब हम बैठ चुके थे खाना खाने के लिए गाइस। और आज मैंने खाने में बनाया था शामी कबाब गाइस, कीमे के, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। और मैंने इसकी रेसिपी भी दे रखी है आपको, जिसने नहीं देखी वो मेरे प्रीवियस व्लॉग में जाकर देख सकते हैं। और मैं आपको टाइम दिखाती हूँ कि हम किस टाइम खाना खा रहे हैं गाइस। आप टाइम देखिए, मतलब हम इतनी जल्दी खा लेते हैं और देखो 10:15 हो रहे हैं गाइस। हम 8 बजे खाना खा लेते हैं, आज इतनी लेट हो गए। हमने सोचा सफाई करके तभी खाएंगे, फिर ये ना टेंशन दूर हो जाती है। सफाई कर अब आराम करेंगे गाइस, कुछ देर बाद फिर आपसे मिलेंगे गाइस। यहाँ पर हमारी आ चुकी है मिक्सचर, मतलब नल की जो सिंक की टंकियाँ आ चुकी हैं। तो ये सिंक का पाइप है, मिक्सचर तो बोल दिया मैंने। ये सिंक का पाइप है गाइस, जो कि ये बड़ा हो सकता है, मतलब खींच के कर लो तो बड़ा हो जाएगा। और ये है मिक्सचर गाइस, और इसमें क्या है, ये सिंक का है। अभी सब फिट होगा, अभी पानी वाला आ रहा है गाइस, प्लम्बर जैसे बोलते हैं, तो वो फिट करेगा ये सब चीज़ें। इसे हम खोलते हैं। अम्मी खोलना। गाइस देखो ये मिक्सचर आ चुकी है, ये ऐसे आएगी, मतलब इतनी शाइनिंग मार रही है इतनी शाइनिंग मार रही है कि मेरा चेहरा भी दिख रहा था अभी इसमें। और ये इसका सामान है गाइस, इसमें जो फिट होगा ये। तो ये सारा हमारा किचन की, और ये एक टंकी और है गाइस जो किचन के नीचे लगेगी। तो ये हमारा किचन का सामान आ चुका है, बस अब ये चालू हो जाएगा किचन। बस ये ही रह गया था, बाकी तो सारा सामान हो चुका है, बस यही काम रह गया था। फिर इसके बाद हमारा किचन बिल्कुल रेडी हो जाएगा। फ्रेंड्स अब हो चुकी थी रात और बहुत ज़्यादा सर में दर्द हो रहा था गाइज़, इतना ज़्यादा थक गए थे। तो यहाँ मैंने अदरक वाली कड़क चाय बना ली है गाइज़, अपने सर के दर्द को दूर करने के लिए। और यह मैं पापा का मिल्क लेकर आ गई हूँ गाइज़। पापा पियेंगे मिल्क और अम्मी और मैं पियेंगे चाय गाइज़ रात को मतलब इस टाइम आई थिंक 2 बज रहे होंगे रात के, क्योंकि गाइज़ इतना ज़्यादा थक गए थे। देखो 2 ही बज रहे हैं गाइज़। The next day. गाइस फाइनली हमारा किचन रेडी हो चुका है बनकर। अब बस मैं आपको दिखाने ही वाली हूँ भाई किस तरह का बना है। बहुत ही ज़्यादा गाइस, मतलब बहुत ज़्यादा हम थक गए और बहुत ज़्यादा दिन लग गए गाइस। कुछ चीज़ें रह गई थी और अब भी गाइस प्रॉपर तैयार नहीं है, अब भी कुछ चीज़ें ना रह गई हैं, इनकम्प्लीट है अभी। पर मैंने सोचा गाइस वो तो जो हमारे डेली गाइस जो सब्सक्राइबर हैं, जो डेली हमारे ब्लॉग देखते हैं, वो तो हमारे देखते रहेंगे। जो भी हम चीज़ इंक्लूड करते रहेंगे अपने किचन में गाइस, जो भी वक्त पे आती रहेंगी गाइस चीज़ें। अब जितना भी हो गया है रेडी, अब मैंने सोचा मैं आपको दिखा देती हूँ गाइस, आप आपको और इंतज़ार नहीं कराते हैं। फाइनली गाइस बहुत दिनों बाद हमारा किचन रेडी हो चुका है और किस तरह का हुआ है वो अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए गाइस फाइनली हमारा किचन रेडी हो चुका है और ये इस तरह का हमारा किचन है गाइस। और ये आ चुकी है गाइस चमचमाती हुई, कितनी शाइनिंग मार रही है गाइस। तो ये हमारी टंकी आ चुकी है, ठीक है। और ये है गाइस सिंक, ठीक है। आप सिंक की गोलाई देखो, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है गाइस मुझे, जितना फिनिशिंग से ये बनाया गया है सिंक। और गाइस आप सिंक को सोच रहे हो सिंक को क्या हो गया
क्योंकि गाइस जब काम होता है ना तो बहुत ज्यादा मतलब गंदगी आ जाती है, मतलब पता नहीं क्या है इसमें चिपका देते हैं, इसमें ग्लू चिपक गया, सीमेंट आ गया। तो गाइस वो तो हम धोते रहेंगे ना तो जो सिंक है ना ये साफ हो जाएगा, डेली इसमें काम होगा ना तो ये साफ हो जाएगा। और बस मुझे सिंक की ये जो है ना गाइस शेप, ये बहुत ही ज्यादा प्यारी लग रही है। तो शेप आ चुकी है गाइस। और एक हमने यहाँ स्लिप डलवाया है सामान रखने के लिए, सिर्फ एक ही स्लिप डलवाया गाइस, यही बहुत है। और गाइस यहाँ हमारा ना पाइप था गाइस, तो यहाँ पर हमने बना दिया है कॉलम, क्योंकि यहाँ पर पाइप आ रहा था ना हमारा, तो यहाँ हमने कॉलम बना दिया है, ठीक है। और यहाँ हमने बनवाई है ये गाइस, इसे कहते हैं बॉर्डर। देखो आपको ऐसे दिखेगा, ये ना इतना ऊंचा बनता है, ठीक है, ताकि हम अगर यहाँ पर काम करेंगे ना तो छींटे वगैरह पानी जो होता है वो यहाँ गिरेगा नहीं, इससे ना सारा पानी ऐसे यहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो ये जो बॉर्डर है ना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है हर किचन के लिए गाइस। देखो इस तरह से बॉर्डर बनता है, पूरी यहाँ बनी हुई है और इधर साइड पे बना हुआ है बॉर्डर। और गाइस यहाँ हमारा होल आ चुका है जिसमें हमारा सिलेंडर का पाइप आएगा, ठीक है। और ये हमारा पत्थर है, आपको कैसा लग रहा है हमारे किचन का पत्थर गाइस? मुझे तो पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है गाइस। ब्लैक एंड वाइट है, ये अली भाई लेकर आए हैं, उनकी गाइस पसंद अच्छी है, मतलब अच्छा लेकर आए गाइस। हमने वॉल पे भी यही पत्थर लगवा दिया है, जो हमारे किचन का पत्थर है वही हमने इस वॉल पर लगा दिया है, ठीक है गाइस। तो आपको हमारा किचन कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं गाइज। और जितना भी हुआ, जितना बिजी डे था ना गाइज, मतलब व्लॉग बनाने का टाइम नहीं मिला, जितना भी मुझे थोड़ा मोड़ा टाइम मिला गाइज, मैंने छोटे मोटे क्लिप बना लिए हैं आपके साथ शेयर करने के लिए। अब हम यहाँ शिफ्ट करेंगे कल, अपना सारा किचन का यहाँ सामान हमारा सारा सेट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर हमने अपना पर्दा भी लगा लिया है, जो हम सिंपल मार्केट से लेकर आए थे। आपको मैं पूरा बंद करके दिखाती हूँ, देखो इतना ज्यादा अच्छा लग रहा है पर्दा। गाइस यहाँ पर हमारा ये शीशा आ चुका है। A few moments later. गाइज नेक्स्ट डे हो चुका है और हमारा जो किचन है वो भी बनकर रेडी हो चुका था और सेट हो चुका था, हमने सारा सामान सेट कर लिया था। तो पापा कहने लगे भाई हमारे किचन में जो मतलब सबसे पहली चीज़ सूजी का हलवा बनेगा और इस पर न्याज दिलेगी। तो गाइस बस मैं अब खड़ी हो चुकी हूँ सूजी का हलवा बनाने के लिए, जिसके लिए मैंने गोला कट कर लिया था, ड्राई फ्रूट ले लिए थे और सफ़ेद इलायची ले ली थी। अब मैंने सूजी में इसे भून रही हूँ गाइस, ड्राई रोस्ट कर रही हूँ, क्योंकि सूजी को पहले रोस्ट करना पड़ता है, फिर आपको इसमें 2-3 चम्मच आप इसमें ऑयल ऐड करना, जिससे कि ये दरदरी सी और बहुत ज़्यादा टेस्टी आपका सूजी का हलवा बनेगा गाइज़। तो यहाँ बस मैं जल्दी से इसे मिक्स कर रही हूँ। फिर मैंने ले लिया है गाइज़ ऑयल में मैंने ऐड कर दी है सफ़ेद इलायची। और गाइज़ मैंने राइट साइड में आपको एक भगोना दिख रहा होगा, इसमें मैंने पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है, गरम पानी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे, मैंने शुगर भी ऐड कर दी है, अब इसमें पानी ऐड कर देंगे, उबाल आने देंगे गाइज़। देखो इस तरह से आपको उबाल लेना है और पानी को थोड़ी देर और पका लेना है, फिर आपको सूजी ऐड कर देनी है और फिर यहाँ हम ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट। यहाँ हमारा सूजी का हलवा बनकर रेडी हो चुका है। 2000 years later. गाइज़ हमें अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज़ मिला और हमें इसकी कुछ भी मतलब हमें सोचा भी नहीं था हमने। और अरशद भाई पहुंच चुके थे शोरूम गाइज़ फ्रीज़ लेने के लिए, और हमें बताया भी नहीं, और हमें इसलिए नहीं बताया कि मैं सरप्राइज़ दूँगा घर जाकर। तो ये अरशद भाई वहाँ का व्लॉग बना के लाए थे, जो कि हम तो घर पे बेखबर थे गाइज़, हमें तो घर पे कुछ पता ही नहीं था। और ये अरशद भाई करने वाले हैं ये फ्रीज़ बाय गाइज़, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और गाइज़ आपको आगे पता चल जाएगा कि किस तरह से हम शौक हुए, हमारे रिएक्शन क्या आते हैं, अम्मी के रिएक्शन क्या आते हैं गाइज़, आप हमारे रिएक्शन देखिए। देखो गाइज़ यहाँ पर अरशद भाई लेकर आए हैं फ्रीज़ और हमें शौक कर दिया, हमें बिल्कुल भी नहीं पता है। और ये भी आए थे ऊपर और ये कहने लगे देखो मैं फ्रीज़ लेकर आया हूँ, देखो ये रखी है। अच्छा अम्मी तुम्हारी फ्रीज आ गई कैसा लगा तुम्हें सरप्राइज? बहुत अच्छा लगा, बहुत बढ़िया लगा। और गई हाँ, और गई अरशद भाई ने हमें बिल्कुल भी नहीं बताया, आके कह रहा है कि हमें फ्रीज आ गया, लेकर देख लो बाहर। और हम शौक, पापा और मैं, अम्मी तो थी भी नहीं, अम्मी छत पर थी। जब अम्मी उतर के आई तब अम्मी को बताया, कितना शॉकिंग था गाइज, इन्होंने बताया नहीं है। चलो गाइज अब मैं देखते हैं नीचे।
गाँव में जाने के लिए मुझे ले आ गया बाहर इसे घर को बांध देना। अरे इसमें बंद तू पत्ती पकड़ क्यों मर गया? पत्ती पकड़ो। आओ भाई, बिस्मिल्लाह। आराम से। अभी से बाद में खोलियो। फ्रेंड्स, अब इसकी हो रही है अनबॉक्सिंग। यार अर्पण भाई यार, चलो कोई बात नहीं। खोल के देख लो इस सेक्शन में। ओहो गाइस, फुल लुक ऐसा है फ्रिज का, और अभी मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। देखो गाइस, ये इसके वारंटी वगैरह कार्ड है, और ये अंटो की है, और इस तरह के है, और ये बॉक्सेस हैं, और ये इसकी ट्रे है, और ये इसका फ्रीजर है। फ्रेंड्स, अभी आपने देखा फ्रीज आ चुकी है, और अब हो चुका था खाने का टाइम गाइस। तो यहाँ हम बना रहे हैं गाइस पूरियाँ। तो हमने छोले पूरी बनाई है गाइस। तो ये रखे हैं पेड़े, और अब हम पूरी बना रहे हैं फटाफट से गाइस। बहुत तेज़ भूख लग रही थी, और गाइस हमारे न्यू किचन में खाना बन रहा है अब। और गाइस, आपको हमारे इसी न्यू किचन, जो बेहतरीन किचन है गाइस, माशाल्लाह से आप बताना कि आपको कैसा लग रहा है। माशाल्लाह से बहुत अच्छा किचन बन गया है हमारा, और आपको इस न्यू किचन में, इतने अच्छे किचन में ही आपको रेसिपी देखने को मिलेंगी इंशाल्लाह ताला। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि जो आने वाले व्लॉग हैं वो आपको मिल जाया करें। तो गाइस, आपको हमारी फ्रिज कैसी लगी आप भी कॉमेंट में बता देना। गाइस, अब सारी पूरियाँ बन चुकी हैं। अब हम बैठ चुके हैं खाना खाने के लिए। तो हमने दही ले लिया है गाइस। दही के साथ छोले पूरी खाओ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, और हरी मिर्च भी ले ली है गाइस। और आपको हमारा आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस। आपको मिलते हैं अब हम नेक्स्ट ब्लॉग में न्यू वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।